Hello class 10 students. How are you? Hope you all are good at your end. Now that you have entered in class 10th, it's time to get serious about your academics. I'm going to take the class of poetry section from your reader book. Please listen carefully, open your notebook and write down the notes which I am going to give you. But before proceeding with the poem, let me tell you about the थीम ऑफ द पोएम. कविता का सार क्या है, कवि इस कविता के माध्यम से हमें क्या संदेश देना चाहता है. लेट्स बिगिन विद द ब्यूटिफुल पोएम ऑफ जेम्स रसेल लॉवेल, द फाउंटेन. इस कविता में कवि ने फव्वारे के माध्यम से हमें उन गुणों को बताने की कोशिश की है जो एक खुशहाल जीवन जीने के लिए किसी भी व्यक्ति में होने चाहिए. फव्वारा हर समय हर मौसम में प्रसन्न दिखाई देता है. फव्वारा हर मौसम में हर समय आकर्षक लगता है. वह हमेशा गतिमान रहता है, मानो उसमें ऐसी स्वाभाविक ऊर्जा हो जिसको नियंत्रित नहीं किया जा सकता. ऐसा लगता है कि यह ऊपर की ओर जाने के लिए प्रयत्नशील रहता है. कवि फव्वारे के इन्हीं गुणों को सीखना चाहता है. In the poem The Fountain, the poet has tried to explain the qualities that one should have to live a happy life through the example of a fountain. The fountain looks happy and charming all the time and in all the seasons. It is always in motion and seems to have a natural energy which cannot be tamed. It seems to be aspiring higher and higher. The poet wishes to learn these qualities from the poem, The Fountain. I have summarized few qualities of the fountain which you all should have to live a happy life. First one is determination, लगनशीलता. Second is constant, स्थिरता. थर्ड वन इज प्रोग्रेसिव, गतिशील. एम्बिशियस, महत्वाकांक्षी. एंड फ्रेशनेस, दैट इज ताजगी. इन 5 क्वालिटीज़ को अगर हम अपने जीवन में आत्मसात कर लें, ग्रहण कर लें, तो हम एक खुशहाल जीवन जी सकते हैं. नाउ कमिंग ओवर टू द स्टैंजा. Into the sunshine full of the light, leaping and flashing from morn till night. Into the sunshine full of the light, leaping and flashing from morn till night. कवि फव्वारे को देखकर बड़ा प्रभावित होता है. वह कहता है कि फव्वारा सूर्य के प्रकाश में उछलते और चमकते हुए सुबह से शाम तक अपना कार्य जारी रखता है. Into the sunshine full of the light, leaping and flashing from morn till night. कवि फव्वारे को देखकर बहुत प्रभावित होता है. वह कहता है कि फव्वारा सूर्य के प्रकाश में उछलते और चमकते हुए सुबह से शाम तक अपना कार्य जारी रखता है. लीपिंग एंड फ्लैशिंग, उछलते और चमकते. फुल ऑफ द लाइट, सूर्य के प्रकाश में. इनटू द सनशाइन, फुल ऑफ द लाइट, सूर्य के प्रकाश में. फ्रॉम मॉर्न टिल नाइट, सुबह से शाम तक अपना कार्य जारी रखता है. मीन्स वो हमेशा गतिशील रहता है. Into the moonlight, whiter than snow, waving so flower-like when the winds blow. चांद के प्रकाश यानी चांदनी में फव्वारा बर्फ से भी अधिक सफ़ेद दिखाई देता है. जब तेज़ हवाएं चलती हैं तो वह फूलों की तरह हिलता हुआ दिखाई देता है. Into the moonlight, चांद के प्रकाश में. whiter than snow, फव्वारा बर्फ से भी अधिक सफ़ेद दिखाई देता है. waving so flower-like when the winds blow, जब तेज़ हवाएं चलती हैं. when the winds blow, जब तेज़ हवाएं चलती हैं तो वह फूलों की तरह हिलता हुआ दिखाई देता है. नेक्स्ट स्टैंजा. इनटू द स्टारलाइट, रशिंग इन स्प्रे, हैप्पी एट मिडनाइट, हैप्पी बाय डे. फव्वारा तारों के प्रकाश में तेजी से फुहार फेंकता हुआ अपना कार्य जारी रखता है. इनटू द स्टारलाइट, रशिंग इन स्प्रे, फव्वारा तारों के प्रकाश में तेजी से फुहार फेंकता हुआ अपना कार्य जारी रखता है.
हैप्पी एट मिडनाइट, हैप्पी बाय डे, वह आधी रात के समय भी प्रसन्न रहता है और दिन में भी प्रसन्न रहता है। नेक्स्ट स्टैंजा, एवर इन मोशन, ब्लिथसम एंड चियरी, स्टिल क्लाइंबिंग हेवनवर्ड, नेवर अवेयरी। फव्वारा सदैव अपना कार्य करता रहता है। एवर इन मोशन, ब्लिथसम एंड चियरी, और प्रसन्न एवं प्रफुल्लित दिखाई देता है। स्टिल क्लाइंबिंग हेवनवर्ड, नेवर अवेयरी, वह सदैव ऊपर जाता हुआ दिखाई देता है। स्टिल क्लाइंबिंग हेवनवर्ड, सदैव ऊपर जाता हुआ दिखाई देता है, और नेवर अवेयरी, और कभी भी अपने कार्य से थकता नहीं है। सो I have explained the 4 stanzas of the poem. Please ask if you have any query and write down the questions for your homework. You have to do the question answer from this stanzas, and the question is, how does the fountain appear in the sunshine? How does the fountain appear in the sunshine? Second question is, what color is the fountain in the moonlight? Or how does the fountain look like in the moonlight? And please learn the poem title and its poet name. It's very important for your exam. And I'm there for 35 minutes. Please ask any query if you have any problem with the stanzas. Thank you.